बारिश के बवंडर में दिल्ली से लेकर पंजाब, उत्तराखंड से लेकर जम्मू कश्मीर तक तबाही मची हुई है। आपको दो तस्वीरें दिखाते हैं। देश की राजधानी दिल्ली में यमुना खतरे के निशान के ऊपर बह रही है। वहीं दूसरी तरफ पंजाब के करीब 23 जिले के 1400 गांव बाढ़ की चपेट में है। अब तक हजारों हेक्टेयर खेती की जमीन बाढ़ में डूब चुकी है। वहीं दिल्ली में कुल बारिश का आंकड़ा 1000 मिलीमीटर के पार कर चुका है। आप देखिए, दो तस्वीर देख सकते हैं किस तरह से दिल्ली में बाढ़ का अलर्ट है। यमुना नदी उफान पर है। वहीं दूसरी तरफ आप देख सकते हैं पंजाब में बाढ़ से 3 लाख विस्थापित लोग हैं। खेतों तक पानी पहुंच चुका है। राहत बचाव कार्य किया जा रहा है। तो देखिए, कहीं ना कहीं मानसून की मार दिल्ली और पंजाब समेत पूरे देश में देखने को मिल रही है। दिल्ली में यमुना नदी का जल स्तर बढ़ चुका है और पंजाब में भी इसका खामियाजा देखना पड़ रहा है। पहले बात करते हैं दिल्ली और एनसीआर की। लगातार हो रही बारिश की वजह से दिल्ली एनसीआर में बाढ़ का बड़ा खतरा पैदा हो गया है। हम आपको कुछ तस्वीरें दिखाते हैं। सितंबर में भी कहर देखने को मिल रहा है। बारिश का बवंडर देखने को मिल रहा है। दिल्ली में 1000 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश हो रही है। नोएडा में जलस्तर खतरे के पार हो गया है। वहीं गाजियाबाद में भी उफान पर यमुना है और मथुरा में भी बाढ़ का खतरा देखने को मिल रहा है। तो देखिए, दिल्ली समेत यूपी में भी मानसून का जो कहर है वो देखने को मिल रहा है। यमुना नदी उफान पर है। नोएडा, मथुरा, गाजियाबाद में भी भारी बारिश की वजह से बाढ़ और भूस्खलन जैसी हालत हो गई है। राहत बचाव कार्य लगातार जारी है, लेकिन लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दिल्ली की पुरानी कहानी, बरसा पानी, आफत में जिंदगानी। तो देखिए किस तरह से दिल्ली में बारिश की वजह से लोगों को आफत झेलनी पड़ी। आज भी दिल्ली में बारिश की आशंका जताई गई है। तो देखिए, अभी मॉनसून का खतरा खत्म नहीं हुआ है, आज भी आशंका है। दिल्ली में अब तक 1000 से ज्यादा मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जिसकी वजह से यमुना नदी का जलस्तर भी बढ़ गया है। 31 अगस्त तक दिल्ली में 963.4 मिलीमीटर बारिश हुई थी। तो आप देख सकते हैं 31 अगस्त की ये डेटा है। अब 1 सितंबर को 37.8 मिलीमीटर बारिश हुई। तो कहीं ना कहीं बारिश की वजह से लगातार बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। लोगों के घरों तक पानी चला गया है। 2 सितंबर को 16 मिलीमीटर बारिश हुई। तो देखिए, लगातार आप देख सकते हैं दिन पर दिन बारिश का जो सिलसिला है वो जारी है। आज भी दिल्ली में बारिश की आशंका है। दिल्ली में अगस्त महीने में बारिश ने पिछले 15 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। बीती रात को दिल्ली में यमुना नदी का उफान जोरों पर था और इसका एक कारण है हथनी कुंड बैराज से छोड़ा गया पानी। तो क्या है पूरी खबर देखते हैं। तो 3 बैराज दिल्ली में सैलाब आ गया। तो हथनी कुंड बैराज से डिस्चार्ज 1,49,032 क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। वजीराबाद बैराज से जो पानी डिस्चार्ज हुआ है वो 78,700 क्यूसेक है। तो देखिए, लगातार ये जो बैराज से पानी छोड़ा जा रहा है उसकी वजह भी है कि बाढ़ और भूस्खलन की स्थिति बनी हुई है। ओखला बैराज से डिस्चार्ज 99,201 क्यूसेक, हथनीकुंड बैराज से डिस्चार्ज 1,49,032 क्यूसेक। तो देख सकते हैं कि जिस तरह से बैराज से पानी छोड़ा जा रहा है, यह भी एक बहुत बड़ा कारण माना जा रहा है बाढ़ और भूस्खलन का। तो देखिए